गोल्डन गोल्डन भूरा कबूतर सीम में आ गया है सूखी में यहाँ में, तो इसको हम दवा पिला रहे हैं और हमारे निजाम भाई पिला रहे हैं दवा इसको। और ये देखो दवा है, ये दिखा रहा है हरकत है। और देखो इतनी मेहनत से दवा पिला रहे हैं मगर ये बाज नहीं आ रहा। ये सोच रहा बंदा क्या कर रहा है मेरे साथ। ये निजाम भाई ने सिरंज तैयार कर लिए और कबूतरों के देंगे। कबूतर देखो कितना माशाल्लाह कितना खूबसूरत कबूतर है।